हेलो गाइस, सारा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रणधीर सिंह और सारा यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक आयुर्वेदिक औषधि का लाभ पहुंचाने का हम कार्य कर रहे हैं। और आप लोगों को बता दें कि इस चैनल के माध्यम से हम आयुर्वेदिक औषधि का लाभ ऐसा पहुंचाएं कि मानव शरीर के लिए बहुत उपयोगी है। और अंगूर का रस जो और आयुर्वेदिक औषधि है, सभी फलों की तरह एक अंगूर एक हेल्दी फ्रूट और अंगूर का सेवन करने से हमें कई रोगों से दूर रखता है। ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करने से इसके नुकसान भी देखने को मिल सकते हैं। आइए जानते हैं ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने के फ़ायदे। अगर अंगूर का मौजूद पोटेशियम ब्लड प्रेशर की बीमारियों में और आप काफ़ी काम आता है। और अगर शरीर में पोटेशियम कम होता है तो हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो जाती है। अंगूर में मौजूद पोटेशियम हाई ब्लड प्रेशर की समस्या हो जाती है और प्रेशर होने के खतरे कम हो जाते हैं। पाचन के लिए अंगूर के फ़ायदे। पाचन के लिए अंगूर को एक अच्छे विकल्प के तौर पर देखा जा सकता है और में मौजूद पोलीफेनॉल के कारण पाचन क्रिया में काफ़ी हद तक सुधार हो सकता है। और अगर आप पेट की परेशानियों से परेशान रहते हैं तो डॉक्टर से संपर्क करें, सलाह लें। खून की कमी को दूर करे। खून की कमी से होने वाला जो रोग एनीमिया के शरीर को कमज़ोर बना सकता है। ऐसे में इस कमी को पूरा करने के लिए आप अंगूर का सेवन कर सकते हैं और शरीर में तेज़ी से खून की कमी को दूर करने में अंगूर बहुत लाभकारी है और आपके हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ाने में बहुत आपके लिए गुणवान औषधि है। कब्ज़ से राहत मिलती है। अंगूर कब्ज़ के लिए अंगूर बहुत राहत दिलाने में फ़ायदेमंद है। माने जाते हैं कि कब्ज़ होने पर पेट में दर्द, ऐंठन जैसी समस्याएं हो सकती हैं। अंगूर को अपनी डाइट में शामिल करने से आप कब्ज़ से पेट संबंधी रोगों से निजात पा सकते हैं। और अंगूर एक बहुत गुणवान औषधि है। ये ताकतवर इसमें तासीर है और इस चैनल के माध्यम से आप तक अंगूर की औषधि का लाभ पहुंचाने का हम कार्य कर रहे हैं। अंगूर को भी लोग बाग मुनक्का बोलते हैं। इसे गर्म दूध में मिलाकर खाने से आपके शरीर में बहुत ताकत उत्पन्न होती है और आपको जो थकान है और आप ज़्यादातर मेहनत का काम करते हैं तो गाय के दूध में अंगूर का सेवन करने से और आपकी जो थकान है उसमें कमज़ोरी की समस्या ख़त्म हो जाती है। और आयुर्वेदिक औषधि चैनल के माध्यम से आप तक इस औषधि का लाभ पहुंचाने का हम कार्य कर रहे हैं। कम अंगूर खाने से आपका वज़न कम हो जाता है और ज़्यादा अंगूर खाने से आपका वज़न बढ़ जाता है। तो अंगूर बहुत एक मूल्यवान गुणवान औषधि है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक इस अंगूर की औषधि के फ़ायदे ज्ञानवर्धक चैनल के माध्यम से आप तक इस औषधि का रसपान हम करा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो के माध्यम से अपील कर रहे हैं। क्योंकि इस वीडियो में जो सीख मिलती है उसे कमेंट करके ज़रूर बताएं इस वीडियो में हमें क्या सीख मिली है। और नई नई वीडियो बनाने के लिए आप तक लाभ पहुंचाने का हम कार्य करेंगे और आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो नई नई वीडियो को हम एक से एक अच्छा वीडियो बनाएंगे आपके मानव शरीर के लिए, आपके परिवार के लिए। आप सभी लोगों को हम आयुर्वेदिक औषधि चैनल का लाभ पहुंचाने का हम कार्य करेंगे। और चैनल को लाइक करें, शेयर करें और इस वीडियो को इतना फैलाओ कि लोग जागरूक हो जाएं और ख़ुद भी जागरूक हों। और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और सारा यूट्यूब चैनल के माध्यम से लोगों को बताएं और बताई गई औषधि के अनुसार आप इस औषधि का सेवन करें। जय हिंद।